ध्यान जो था वो आकर्षित करवाया था उन वर्कर्स का जो कि एक्चुअली फील्ड में जाते हैं, गांव गांव घूमते हैं, जगह जगह जाते हैं. वही लोग हैं जिनके पास टीवी नहीं है, रेडियो नहीं है, जो इस क्षेत्र में काम करते हैं. और इसीलिए मैं उनकी सराहना इतनी ज़्यादा करना चाहता हूँ, क्योंकि देखिए बहुत से खूबसूरत चेहरे आकर के कुछ बोल देंगे, कुछ कह देंगे, सरकार जो है अपनी तरफ से अपनी मशीनरी शुरू कर देगी, लेकिन कौन उसको जा करके इम्प्लीमेंट करेगा, कौन देखेगा कि यह सही जगह पहुंच रहा है नहीं पहुंच रहा है. ये वो वर्कर्स हैं, वो सबसे महत्वपूर्ण अंश हैं इस कैंपेन के, इसीलिए मैं उनकी सराहना करता हूं. तो आपके प्रश्न का उत्तर ये है कि जितने भी वर्कर्स हैं उनके द्वारा जो है हमारा जो ये कैंपेन है उन तक पहुंचेगा. अमित सर, सोनू फ्रॉम इंडियन एक्सप्रेस, लास्ट टाइम यू हैड स्पोकन अबाउट इरेज दैट स्टिग्मा. Yeah, I'm glad that you brought it up because I should really have mentioned it in my address there. But I just felt that I'd already spoken about it in my campaign video that you saw. See, one of the things that that really disturbed me, and I say this not just as an individual, but also now as a representative of UNICEF Girl Child, that there's a huge amount of discrimination that takes place towards women who are suffering from hepatitis B or tuberculosis. Dr. Barve made a short reference of it in his speech, where he said that even though a pregnant woman is hepatitis B carrier, there is a 90% chance of the child that she's going to give birth to is going to have the same disease. Many of us are not aware that this has become a social stigma where even before marriage or after marriage, if the family of the boy come to know that the incoming lady into the house is infected with a particular disease, many a times they refuse her entry into the house. She's discriminated against. She's alienated. She's put away. I think this is a terrible thing that can happen to any person, any individual in society. And in order to prevent that, that is why we are wanting to lay stress on this point, that this social discrimination has to stop. And it can only stop if we can detect it through awareness, whether somebody has, whether we can start the treatment and prevent people from trying to pursue this horrible stigma that we have, that just because the woman is wrong, therefore she's bad for society. That is not acceptable to me, and I'm sure not acceptable to anyone in this room. Sir, would you like to use cinema as a medium to perhaps get the stigma out and maybe make a film that focuses specifically on this issue? Yeah, you know, cinema is an entertainment medium. I wouldn't mind doing cinema in the form of a documentary where we talk about all these ailments. But I doubt very much, sir, that you can pick any film, at least from India, where we have not addressed any kind of social issue and found a way around it. We have always stressed upon various important social issues that have plagued our country. And we have taken up, look at some of the films that have been made, you know, in the 40s and the 50s. Look at films like Sujata and films that were made by Bimal Roy. They've always talked about these stigmas, but have gone around it. We have always found that good has overcome evil. We have given you poetic justice in 3 hours. You and me will not get it in a lifetime. So, you know, films are an entertainment medium. But through that medium, we have never tried to say, oh, just because she's suffering from hepatitis, we're not going to get married to her. I think we've never, ever stressed that point. So, yes, if you want me to be part of a documentary that talks about this, I'm more than willing to do that. But, you know, that's a documentary. And people don't pay, you'll pay 2,000 rupees to go and see a film in a multiplex, and you're not wanting to see hepatitis B or tuberculosis. It can be a part of the story, which has been very interestingly done in most of our stories. And we've shown in the end that, yes, there is success. Amitji, my name is Alka. Let Jaya ji ask her. Yeah. Jaya just informed me that Revati from the South, a very prominent leading lady, made a film on HIV which had Salman Khan, Shilpa Shetty and Abhishek Bachchan. And that was called Pir Milenge.
It was concentrating on HIV. मेरे ख्याल and, से and sad to say, sir, which answers your question, that film did not do well at the box office. Hmm. I think it's an indicator of an answer to your question. मेरे ख्याल से यहाँ इलाहाबाद की जो हमारे पत्रकार हैं वो काफी उत्सुक हैं सवाल पूछने के लिए. PTI और अमर उजाला के पत्रकार जो हैं इलाहाबाद से आपसे कुछ सवाल पूछना चाह रहे हैं. जी पूछें. अमिताभ जी का इलाहाबाद के और इलाहाबाद के सराउंडिंग्स के जो जनपद हैं प्रतापगढ़, रायबरेली, भदोही, जौनपुर, यहाँ से जो लोग आए हैं वो अमिताभ जी इसके लिए पूरा इलाहाबाद, उसके सरहदी जिलों के पत्रकार और समूचे प्रदेश के पत्रकार आज उनके साथ अपनी भी आहुति देने के लिए तैयार हैं और अपने को गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं. जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका. और इसके साथ आज सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि यहाँ के पत्रकार आपसे प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरीके से नहीं बात करना चाहते हैं. आपका संदेश, आपकी विचारधारा जो आज आपने सबसे महत्वपूर्ण कही कि आपका फेस और आपकी साउंड दोनों राष्ट्र के लिए समर्पित हैं, इसको सुन के सारे लोग बहुत उत्साहित हैं और गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं और अपने आपके संदेश को गांव-गांव तक ले जाने के लिए अपने प्रयासों को अंतिम दरवाजे तक पहुंचाएंगे. इसके साथ ही हमारे जो साथी लोग हैं वो आपसे कुछ बातचीत करना चाहेंगे और बातचीत में संदेश लेना चाहेंगे. जैसा कि आपने कहा कि ग्रास रूट वर्कर की बात आपने कही है, तो ये सब हमारे साथी ग्रास रूट जर्नलिस्ट हैं और आपने ग्रास रूट लेवल के जर्नलिस्ट को चुना है, ये देश में बहुत महान काम किया है. उसे समझा है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब भारत देश पोलियो से मुक्त हुआ तो एक कार्यक्रम रखा गया था दिल्ली में, जहाँ पर उस समय जो स्वास्थ्य मंत्री थे उनके और यूनिसेफ के जितने भी प्रतिनिधि थे वो सब वहाँ पर आए थे. और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि तकरीबन 75% जो जनता थी वहाँ पर, वो जितने भी वर्कर्स थे जो कि गांव-गांव घूम रहे थे, वो सब वहाँ पर उपस्थित थे. और उनका सबसे पहले हमने उनको आदर सम्मान किया, उनका अभिनंदन किया, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा वही लोग हैं जो जा करके ये जो डोसेज है ये लोकर को वहाँ पहुँचाते हैं. ऐसा कहना कि इलाहाबाद में और अन्य क्षेत्रों में इस तरह के लोग हैं, आपने जैसे कि वर्णन किया कि माफिया है, मेडिकल माफिया है, इसके ऊपर मैं अभी तो कुछ नहीं कह पाऊंगा, लेकिन हमारे साथ यहाँ सेक्रेटरी बैठे हुए हैं और उनकी जानकारी में भी ये बातें आ रही हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि सरकार जो है इस ओर देख पाएगी. इसे मेरी तरफ से जितना भी हो सकेगा और संभव होगा मैं अवश्य करने के लिए तैयार हूँ. और जो भी आपकी बातें हैं उन्हें मैं सरकार के जो सही लोग हैं उन तक पहुंचा सकूं, ये मेरा प्रयत्न रहेगा. अमित जी नमस्कार. नमस्कार. मैं योगेंद्र हूं अमर उजाला से. मेरा सवाल यह है कि यहाँ ग्रास रूट के जो वर्कर हैं, तमाम स्वास्थ्य अभियान चल रहे हैं, योजनाएं भी चल रही हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की, उनको संदेश देने के लिए कब आ रहे हैं? जी अभी अभी मैंने अपने आप को समर्पित किया है और स्वास्थ्य मंत्री जी से मैंने कहा है कि मेरी भी मुलाकात उनसे करवाइए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि अच्छे अच्छे और नेक कैंपेन यहाँ बन जाते हैं, तस्वीरें खिंच जाती हैं, लेकिन जो असली लोग काम करते हैं जा करके उनके साथ कभी ना उनके चेहरे देखने को मिलता है ना कभी उनके काम की सराहना होती है. और इसीलिए मैं चाहता हूँ कि अगली बार जब कोई भी ऐसा एक कैंपेन या अभियान की शुरुआत हो तो उन लोगों के साथ हो जो लोग जाकर के ग्रास रूट लेवल पर जाकर के काम करते हैं. और मैंने आज ये बात, जैसे कि आपने शायद सुना भी होगा, अपने आप को समर्पित किया है कि जब भी आप इस कैंपेन की और अलग एक रुख लेना चाहेंगे तो वर्कर्स को ज़रूर बुलाइएगा और उनके साथ मुझे भी मिलवाइएगा, मैं भी अपनी तरफ से जितना हो सकेगा उन्हें प्रोत्साहित करने का प्रयास